हेलो, मेरे पास अक्सर ऐसे पेशेंट आते हैं जो बहुत लंबे टाइम से पैरासीटामोल लेते हैं, ठीक है, या फिर फीवर आने पे हर 2-2 घंटे में पैरासीटामोल लेते रहते हैं, ठीक है। तो पैरासीटामोल जो है डिजाइन किया गया है कोई भी डिजीज या फीवर के डिस्कम्फर्ट को कम करने के लिए, हमको कंफर्ट देने के लिए, ठीक है। इससे कोई भी डिजीज ठीक नहीं होती है। पैरासीटामोल बॉडी में जाने के बाद एक कंपाउंड रिलीज करता है NaPQ1 जो लिवर के एंजाइम ग्लूटाथायोन को डैमेज करता है। ग्लूटाथायोन जो रहता है लिवर के प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म में हेल्प करता है। यदि वो कम हो जाता है तो अल्टीमेटली लिवर डैमेज हो जाता है, ठीक है। तो पैरासीटामोल लिवर डैमेज करता है, इसलिए इसको रिकमेंडेड क्वांटिटी से ज्यादा नहीं लेना है। थैंक यू।